الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم محترم ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسا کہ ناظرین اکرام ہم اور آپ سب جانتے ہیں کہ اسلام کتنی بڑی چیز ہے اسلام کبھی بھی کسی کا محتاج نہیں یہ جو دین ہم کو ملا ہے وہ کسی کا محتاج نہیں ہے اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے ہم سب اللہ کے محتاج ہیں ساری دنیا اللہ کی محتاج ہے اللہ کسی کا محتاج نہیں کیونکہ اللہ نے ساری دنیا کو بنایا یہ سب یہ باتیں جو ہے ہم اور آپ بخوبی اس سے واقف ہیں ہم اور آپ سب یہ بات کو جانتے ہیں کہ اللہ نے ساری دنیا کو بنایا ساری دنیا کو پالنے والا ساری دنیا کا پالنہار صرف اللہ رب العزت کی ذات ہے صرف اللہ ہی ہے بزرگوں اور دوستوں میں ایک آپ سب سے ایک بات آپ کو میں بتانا چاہ رہا ہوں جیسا کہ ہم اور آپ سب جانتے ہیں تقریباً شاید ہی میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کا کوئی ملک ہوگا ایسا جو بالی ووڈ انڈسٹری کو نہیں جانتا ہو بالی ووڈ انڈسٹری میں جو ایکٹر یا ایکٹریس جو کام کرتے ہیں جو فلمی اداکار جو اداکاری دکھاتے ہیں اس میں کچھ مسلمان ایکٹر بھی ہیں کچھ مسلمان ایکٹریس بھی ہیں تو وہ بھی اس میں کام کرتے ہیں نہیں کرنا چاہیے کرتے ہیں بس اللہ ہی ان کو ہدایت دے لیکن جب مسلمان ایکٹر جب یہ کہتا ہے کہ آج کے بعد میں فلم انڈسٹری کو چھوڑ رہا ہوں آج کے بعد میں فلموں میں کام نہیں کروں گا آج کے بعد میں بالی ووڈ سے ریلیٹڈ جو بھی ادر ایکٹیویٹیز ہے میں ان کو نہیں انجام دوں گا تو وہ جو ہے ایک بریکنگ نیوز بن جاتی ہے وہ ایک بریکنگ نیوز بن جاتی ہے اور منٹوں میں ساری دنیا میں پھیل جاتی ہے کہ فلا ایکٹر نے فلمی دنیا کو چھوڑ دیا فلا ایکٹریس نے فلمی دنیا کو چھوڑ دیا فلا مسلم ایکٹر نے فلموں میں کام کرنے سے صاف انکار کر دیا وہ ایک جو ہے ایک بریکنگ نیوز بن جاتی ہے ٹویٹر پر واٹس اپ پر فیس بک پر ہر سوشل میڈیا پر نیوز چینلز پر یہاں تک کہ پیپروں میں ہم کو یہ پڑھنے میں ملتا ہے کہ فلا ایکٹر نے فلمی دنیا کو چھوڑ دیا چھوڑ دیے بہت اچھا کام کیا آپ چھوڑ دیے کوئی اللہ میاں پر احسان نہیں کیے چھوڑ دیے آپ کو اسلام پہ احسان نہیں کیے چھوڑ دیے یا کسی مسلمانوں پر آپ نے احسان نہیں کیا وہ تو آپ نے اپنے اوپر احسان کیا کہ آپ نے اس گندگی کو چھوڑ کر جو ہے ایک اچھی زندگی گزارنے کا آپ نے فیصلہ کیا وہ تو آپ نے اپنے اوپر احسان کیا ہمارے اوپر آپ کا کوئی احسان نہیں ہے نہ مدرسے والوں کے اوپر آپ کا کوئی احسان ہے نہ مسجد والوں کے اوپر آپ کا کوئی احسان ہے نہ علماؤں کے اوپر آپ کا کوئی احسان ہے نہ بزرگوں کے اوپر آپ کا کوئی احسان ہے نہ ولیوں کے اوپر آپ کا کوئی احسان ہے کسی کے اوپر آپ کا کوئی احسان نہیں ہے کہ آپ نے فلم انڈسٹری کو چھوڑ کر جو ہے دین کے راستے میں آئے یہ آپ اپنی جان کی خیر اپنی حفاظت کے لیے اپنے آپ پر رحم کیا آپ نے اور آپ نے جو ہے وہ فلم انڈسٹری کو چھوڑ کر جو ہے دین کی لائن پہ آپ آ گئے ایک اہدن الصراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی آپ نے کوشش کی بہت اچھا کام کیا تو اس میں ہمارا کوئی فائدہ نہیں ہوا اور اللہ تعالیٰ کا اس میں جو ہے کوئی فائدہ نہیں ہوا آپ کے آنے سے اسلام میں کوئی زیادہ طاقتور نہیں بنا اسلام جو ہے اتنی بڑی طاقت ہے کہ آپ اور ہم سوچ بھی نہیں سکتے آپ کے آنے سے اسلام میں یا اللہ کی شان میں کوئی زیادہ وہ نہیں آئی اور آپ کے نہیں آنے سے اسلام کو کوئی خطرہ ہے یہ بات بھی آپ یاد رکھیں آپ کے اگر نہیں آئیں گے آپ تو بھی اسلام کو کوئی خطرہ نہیں ہے اور اللہ کی شان میں کبھی کوئی کمی نہیں آئے گی میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستوں ایک مشہور فلمی اداکار جو ثنا خان کے نام سے مشہور ہے وہ نام میں اس لیے لے رہا ہوں کیونکہ ضرورت بھی ہے اگر آج کے زمانے میں اگر ہم جیسے گنہگار مجھ جیسا نکمہ انسان مجھ جیسا خطا کار مجھ جیسا گنہگار بھی اگر نام لے کر اگر نہیں بات کرے تو پھر کیا فائدہ اللہ نے ہم کو یہ موقع دیا ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم امت کو بتائیں لوگ جو ہے صرف ایک سائڈ دیکھتے ہیں کہ ثنا خان نے بھائی
फिल्मी दुनिया को छोड़कर मुफ्ती साहब से शादी की, मुफ्ती अनस से शादी की और अल्हम्दुलिल्लाह उम्रा की। बहुत अच्छी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह उम्रा किए, करना भी चाहिए। उनको ही नहीं बल्कि जितने पैसे वाले हैं, जितनों को अल्लाह ताला ने दौलत शोहरत दी है, उनको भी चाहिए कि उम्रा करें, हज करें, गरीबों का ख्याल करें। बहुत अच्छी बात है। लोग ये कहते हैं कि सना खान NGO चलाती है, बहुत अच्छी बात है। सना खान उम्रा करके आए, बहुत अच्छी बात है। सना खान ने मुफ्ती अनस से शादी की, बहुत अच्छी बात है। सना खान ने फिल्मी इंडस्ट्री को छोड़ दिया और मुफ्ती अनस साहब से शादी कर कर अब नमाजी बन गई, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। इसमें कोई गलत नहीं है, कोई गलत नहीं है। लेकिन हम लोगों को, हमको, मुझे तकलीफ़ इस बात की है, तकलीफ़ इस बात की है कि आप जो है एक गंदगी से आप बाहर निकल कर आए आए और आप आकर मुफ्ती, एक मुफ्ती से आपने शादी की। शादी करने के बाद आपने क्या किया? जब आपने उस दुनिया को छोड़ दिया, जब आपने उस रास्ते को छोड़ दिया, जब आपने वो जो पहनावा आपने जो पहनते थे पहले, जब उसको छोड़ दिया, आप एक शरई लिबास में हैं, तो फिर जब आप मुफ्ती साहब के साथ कहीं बाहर निकलते हैं, कहीं जाते हैं आते हैं, तो बेनकाब होते हैं। क्यों भाई, क्या मजाक बना के रख दिया है हमारे लोगों ने दीन का, मजाक बना के रख दिया है कुछ लोगों ने इस्लाम का। ये सोचते हैं कि सना खान जो है इस्लाम के ऊपर कोई उसने रहम नहीं किया। इस्लाम को जो है सना खान की ज़रूरत नहीं है, सना खान को इस्लाम की ज़रूरत है। इस्लाम को जो है हम जैसे गुनहगारों की ज़रूरत नहीं है, हम गुनहगारों को इस्लाम की ज़रूरत है। हम गुनहगारों को दीन सही सीखने की ज़रूरत है। हम गुनहगारों को अल्लाह की, अल्लाह से मदद मांगने की ज़रूरत है। इस्लाम का कोई नुकसान होने वाला नहीं है, किसी के आने से इस्लाम का कोई फ़ायदा नहीं होगा, किसी वसीम रिजवी जैसे इंसान के जाने से इस्लाम का कोई नुकसान नहीं होगा। मेरे प्यारे बुजुर्गों और दोस्तों, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि अभी हमारी बहन अल्लाह की बंदी सना खान हैदराबाद आए थे, एक मजमा जमा हो गया उनको देखने के लिए, एक मजमा जमा हो गया। मैं ये कहता हूँ कि भाई, अगर आपके इलाके में कोई आलिम दीन आए, कोई हाफिज़ आए, कोई हाफिज़ आपके इलाके से गुजरता होगा, कोई आलिम दीन आपके इलाके से गुजरते होंगे, कोई बुज़ुर्ग आपके इलाके से गुजरते होंगे, अरे उनको छोड़ो, आपके घर में आपके अब्बा आपके घर में रहते हैं, आप उनको कितने मरतबा दिन में देखते हो? एक हुजूम जमा हो गया था सना खान को देखने के लिए। हम आए हैं, मुफ्ती अनस ने सना खान को देखने, वो जो बॉलीवुड में काम करती है, तो हम उनको देखने के लिए आए हैं। मेरे भाइयों, क्या तमाशा लगा के रखे थे उस दिन। अब आप कहेंगे कि वो उस दिन की बात थी हजरत, आप आज क्यों करें? क्योंकि देखिए, हमारे अंदर जो है ना ये चीज़ है कि हम एक ही साइड देखते हैं, एक ही हम साइड देखना चाहते हैं। पॉजिटिव या नेगेटिव रहे तो हम या तो नेगेटिव सोचेंगे या तो पॉजिटिव सोचेंगे। तो मतलब हम दोनों तरफ हम देखना नहीं चाहते, दोनों तरफ हम देखना नहीं चाहते। दो तरफ देखेंगे तो बैलेंस होगा, तो बैलेंस होगा तो बात समझ में पूरी आएगी ना मेरे भाइयों। इस तरीके की हरकत, और मोहतरमा हमारी बहन सना खान, वो अल्हम्दुलिल्लाह देखिए आजकल जो है बयान कर रहे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन वअल्लमा, तुम में बेहतर वो शख्स है जो कुरान को खुद सीखे और दूसरों को सिखाए। मेरी बहन, आप पहले दीन को खुद सीखिए, खुद आप पहले दीन को सीखिए, फिर आप दूसरों को सिखाइए। आप खुद पहले सीखिए, आप ये जानिए कि इस्लाम क्या चीज़ है, दीन किसे कहते हैं, शरीयत क्या हुक्म देती है। ताज्जुब तो हमको मुफ्ती अनस पर होता है कि एक मुफ्ती हैं और एक मुफ्ती की बीवी है, लेकिन अपनी बीवी की हिफाजत नहीं कर पा रहे हैं, वो बीवी की हिफाजत नहीं कर रहे हैं। और लोग, कुछ लोग कहते हैं कि इस पर जो है पाकिस्तान के मशहूर मारूफ मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने कहा कि वो जैसा है वो ठीक है, उनकी तारीफ़ की। तो मुफ्ती तारिक मसूद रहो या मुफ्ती मौलाना तारिक जमील साहब रहो, मुफ्ती तारिक मसूद नौज़ बिल्लाह नबी तो नहीं, मौलाना तारिक जमील सिद्दीक अकबर तो नहीं, ये नबी वो अपनी जगह सही होंगे, वो किसी चीज़ को जहन में रख के उनकी तारीफ़ किए होंगे। हमको तो जो है दोनों तरफ देखना है ना, हमको तो दोनों तरफ देखना है। दुबई जा रहे हैं, वीडियो आ रहा है,
मालदीव्स जा रहे हैं, वीडियो आ रहा है, कहीं घूमने जा रहे हैं, वीडियो आ रहा है, झूले पे झूल रहे हैं, वीडियो आ रहा है, खाना खा रहे हैं, वीडियो आ रहा है, मुफ्ती साहब जमात में जा रहे हैं, पीछे से वीडियो लिए जा रहा है, उमरे के लिए जा रहे हैं, वीडियो आ रहा है, उमरे के लिए जा रहे हैं, वीडियो आ रहा है, उमरा करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उमरा किया। आपने किसके लिए? सोशल मीडिया के लिए आपने उमरा किया, आपने अपने फॉलोअर्स को बताने के लिए उमरा किया, आपने यूट्यूब पर डालने के लिए उमरा किया, इंस्टाग्राम पर डालने के लिए आपने उमरा किया, ट्विटर पर डालने के लिए आपने उमरा किया, फेसबुक पर डालने के लिए आपने उमरा किया कि अल्लाह की रजा के लिए आपने उमरा किया? किसके लिए आप उमरा किया? नबी के रोजे पर जा रहे हैं, वहां जाते वक्त इंसान की कैफियत कैसी होनी चाहिए? नबी के सामने हम पेश होने वाले भाई, हमारे अमाल क्या है जो हम नबी के सामने जो है हम जाएंगे, सरकार के पास जो है जाकर हम सलाम करेंगे, वो इंसान के अंदर एक हैबत होती है, कैफियत एक ऐसी तारी हो जाती है कि मैं गुनहगार हूँ, मैं खताकार हूँ, मैं इतना बड़ा मुजरिम हूँ, आज अल्लाह ने मुझे मौका दिया, मैं नबी के दरबार में पेश हो रहा हूँ, नबी को मैं सलाम कर रहा हूँ, सलाम करने मैं जा रहा हूँ। और मदीने में जो है आप फौरन स्टेटस डाल रहे हैं, आप इंस्टाग्राम पर लिख के डाल रहे हैं कि आज हम मदीने में हैं। दुनिया को क्यों बता रहे हैं? आप बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह फिल्म इंडस्ट्री से निकल गए, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें ऐसी है कि अभी भी आपके अंदर आपको सुधार लाने की ज़रूरत है। हमको तकलीफ़ इस बात की नहीं होती है, इस बात की नहीं होती कि आप ये, हमको इस बात की होती कि एक आप मुफ्ती की बीवी हैं, जो इंसान पंज वक्ता नमाजी है, जिसके चेहरे पर सुन्नत सजी हुई है, आप उनकी बीवी हैं, आप उनकी बीवी हैं, आप जो है अगर अभी से आप बयानात करने शुरू कर दें, देखिए बयान करना कोई मामूली काम नहीं, तकरीर करना कोई मामूली काम नहीं है, बयान करने के लिए इंसान को पकना पड़ता है, मदरसे में उलमा की निगरानी में, उलमा की निगरानी में, उलमा के कदमों में बैठकर सीखना पड़ता है, मदरसे में 9-9 साल 10-10 साल वक्त लगाना पड़ता है। आपने किस मदरसे में वक्त लगाया 10 साल 15 साल? किस उलमा के पास आपने जाकर बैठकर दीन सीखा? तो आधी इंफॉर्मेशन लेके आप दुनिया के सामने आप बता रहे हैं, आधी इंफॉर्मेशन। तो ये चीजें बोलनी नहीं चाहिए, लेकिन हमारी जो कुछ बहनें हैं, भाई तो नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हमारी जो बहनें हैं, बड़े फॉलोअर, बड़े इनको फॉलो करते हैं, और वो फॉलो करके जो है बस ये सोचते हैं कि ये देखो भाई, ये एक फिल्मी दुनिया में थी, आ गई, अच्छी बात है, दुआ करिए कि अल्लाह ताला और जो है इनको हिजाब पहनने की तौफीक अता फरमाए, इनको पर्दा करने की तौफीक अता फरमाए, ये इनके लिए भी दुआ करिए, और आप अपने लिए भी दुआ करिए कि अल्लाह ताला मुझे भी नमाजी बनाए, मुझे भी मुत्तकी परहेजगार बनाए, ये दुआ करना चाहिए हमको, तो हमको ये दुआ करना चाहिए। इस्लाम सना खान का मोहताज नहीं, इस्लाम मौलाना मुफ्ती अनस साहब का मोहताज नहीं, इस्लाम ज़ैन फुरकानी का मोहताज नहीं, इस्लाम किसी का मोहताज नहीं, हम गुनहगार हैं, हम इस्लाम के मोहताज हैं, हम अल्लाह के मोहताज हैं, अल्लाह की मदद के हम तलबगार हैं। हमको जो है दुनिया से किसी से कोई लेना देना नहीं है। जब एक जो है जिसको कोई जानकारी नहीं है दीन के बारे में, इल्म के बारे में, इल्म क्या है, दीन क्या है, जिसको नबी की सीरत ने मालूम, और फिर जब वो बयान करने के लिए बैठता है या बैठती है, तो वो फिर अपने आप को राबिया बसरिया समझेंगे, फिर वो ऐसा फतवा दे देंगे जिसकी कोई हकीकत नहीं होगी। जब ऐसे लोग जब बयान करते हैं तो कुछ ऐसा बोल जाते हैं कि मुंह से गलती से निकलो या जानबूझ कर निकलो, ऐसी बड़ी बात बोल जाते हैं कि लोग उन पर जो है भरोसा कर लेते हैं, लोग उन पर भरोसा कर लेते हैं। क्यों क्यों इसलिए भरोसा करते हैं कि ये शख्स जो है पहले कुछ और था, आज कुछ और है। अरे मेरे भाइयों, आपको उनकी बात पर भरोसा है जो उलमा, जो मुहद्दिस, जो मुफक्किर इस्लाम आपको बरसों से समझाते आ रहे हैं। गलती देखिए, गलती किसी से भी हो सकती है, ये ज़रूरी नहीं है कि मुहद्दिस से गलती ना हो, ये ज़रूरी नहीं है कि मुबल्लिग से गलती ना हो, ये हाफिज़ से गलती, मुफ्ती से गलती, कासमी से गलती ना हो, नक्शबंदी से गलती ना हो, हर किसी से गलती हो सकती है। लेकिन जब उलमाओं से गलती होती है तो उलमा जो है उस गलती को सुधारने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब फिल्म जो इस तरीके के जो लोग होते हैं, जब इनसे गलती होती है तो बजाय सुधारने के इनका हौसला बढ़ जाता है, क्योंकि सामने लाखों का मजमा होता है,
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप जो है किसी से नफरत करिए, बस उनके लिए भी दुआ करिए, अपने लिए भी दुआ करिए, उनके लिए ये दुआ करिए कि अल्लाह ताला इनको पर्दा करने की तौफीक अता फरमाए, पर्दा करने की तौफीक अता फरमाए, इनको सच्चा पक्का नमाजी बना दे, हमें भी सच्चा पक्का नमाजी बनाए। देखिए इस्लाम में जब कोई आता है, जैसे एक पाकिस्तान के मशहूर क्रिकेटर यूसुफ़ यहाना जिनका नाम मोहम्मद यूसुफ़ हुआ, जब वो इस्लाम में दाखिल हुए तो उनका नाम यूसुफ़ यहाना से मोहम्मद यूसुफ़ रखा गया, तो दुनिया के सामने लाया गया कि ये भाई इस बंदे ने जो है ये कलमा पढ़ा, मुसलमान बना, ये अब दीन का काम कर रहा है, ये जो है अल्लाह के रास्ते में जो है वक्त लगा रहा है। तो वो दुनिया मर्द को आप दुनिया के सामने पेश कर सकते हैं, आपकी बीवी रहो या कोई औरत रहो, किसी औरत ने इस्लाम कबूल किया तो उसको आप दुनिया के सामने नहीं ला सकते, उसको घर में रखिए, घर में जितना चाहे प्यार करो, जितना चाहे मोहब्बत का इजहार करो, जितना चाहे हाथों से खाना खिलाओ, खिदमत करो, जो करना है इबादतें घर में करिए, आप उनको कहिए घर में करिए, सीखिए दीन सीखिए, घर में रहना है औरतों को, घर में रहना है औरतों का चेहरा, अपनी बीवी का चेहरा दुनिया के सामने बताना नहीं है। दुनिया के सामने जो करना था उसके बाद तौबा करने के बाद जब आप आए, अब तो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम के रास्ते पर चलना है, ये हमारा इरादा होना चाहिए, यही हमारा मकसद होना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि जितने बातें मैंने कही है अल्लाह ताला मुझे और आपको, हम सबको सुनने से ज़्यादा अमल के मैदान में इस्तक़ामत की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। किडनी के अमराज से परेशान मायूस लोगों के लिए खुशखबरी, R&S यूनानी फार्मेसी। किडनी और गॉल ब्लैडर स्टोन के खात्मे का जरिया अब UNI स्टोन कैप्सूल्स के जरिए खात्मा कीजिए। नो ऑपरेशन, नो साइड इफेक्ट्स, 100% रिजल्ट सिर्फ UNI स्टोन कैप्सूल से। मुस्तहिक लोगों के लिए खुसूसी रियायत, फिर से पथरी न होने का मुकम्मल इलाज, दर्द, कॉन्स्टिपेशन और पुराने कब्ज़ से नजात पाइए। आज ही तशरीफ लाएं R&S यूनानी फार्मेसी, फर्स्ट फ्लोर, सिंडिकेट बैंक, बहादुरपुरा एक्स रोड, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 9703939436, 9063383760।